started my journey in Iceland about a week ago. Now I'm gonna do the whole 90 days in Europe, traveling around, seeing everywhere, meeting lovely people, exploring. Yeah. Very exciting, very exciting. And what you are thinking about Indians? What do I think about Indians? I think they're the nicest people in the world. I've been fed, they've given me drinks, smokes. It's lovely. They're the kindest people I've ever met. Okay. Next country is going to be the Netherlands. Amsterdam. Yeah. Wow, okay. And how do you feel in Denmark? Beautiful country. Beautiful. Yeah. Lovely weather, lovely people, beautiful people. तो दोस्तों, आप फ्यूचर में यूरोपियन कंट्री में, किसी भी यूरोपियन कंट्री में आप ट्रेवल करना चाहते हैं तो आज के व्लॉग को आप पूरा देखिए, क्योंकि आज के व्लॉग में मैं आपको बताऊंगा आप कैसे, मतलब एक चीप प्राइस में आप कैसे सर्वाइव कर सकते हो बिना फालतू का खर्चा किए। तो आज के लोगों को पूरा जरूर देखना। सबसे पहले तो आपको ना भाई होटल लेने की जरूरत नहीं है, आप हॉस्टल लीजिए, क्योंकि हॉस्टल लेते हो ना तो आपको मिल जाता है एक बड़ा सा किचन, ना तो रेस्टोरेंट में खाना खाने की जरूरत, क्योंकि आप है ना सुपरमार्केट है यार यहाँ पे बहुत सारी, कुछ भी खरीदो और यहाँ अपने आप खुद से बना के खाओ, ये है ना। तो भाई ये है जिमी, कल रात ये जो बार है यहाँ पे किसी का प्रोग्राम था, भाई ने बहुत ही ज्यादा बढ़िया प्रोग्राम दिखाया। I say Ram Ram. Hey man, what's your thinking about Indians? Indians? Yeah. I think they're very interesting. And I want to come to India. I would really, really love to spend good time in India, to play music in India. Yeah. If you can organize that, I would love it. Another thing I want to say about India, I mean, gosh, it's the earliest civilization on the planet. Very old, very wise. Yeah, you see this dreadlocks? Yeah. We have it from India. It's because some Indian people went to Jamaica. Yeah. That's why Rasta is vegetarian. That's why we smoke ganja. They all come from India. And in India, you have the language called Urdu. Urdu. Yeah, but Urdu means word. Yeah. You see, word Urdu is the same root. So the word is the beginning. So you understand, it's the oldest message written down in Sanskrit. You know, it's amazing. So I want to come to India. It's a huge, huge civilization. Huge, yeah. long time civilization. Thank you so much. Do you know about something in India? I think India can only surprise me, because maybe I have some prejudice about India, but I think I know the Indians, they're hardworking, I know they're good with electronics, I know they're good with their mobile phones. You know, the women are beautiful. So, you know, India is very interesting for me to come. Spirituality, yeah. Also, you know. Yeah. Thank you so much. You're welcome. तो भाई अब हम जा रहे हैं मार्केट में, यहाँ पे लिडल मार्केट है, वहाँ से खाना खाने बनाने के लिए ना खरीद के लेके आएंगे भाई, पास्ता और वेज जो सब्जी उस पास्ते में डालनी है। तो भाई यहाँ पे है ना तैयार ब्रेड भी, फ्रेश ब्रेड भी मिल जाती है यहाँ पे अगर फास्ट फूड को देखा जाए तो। और ये स्वीट्स हैं यहाँ की, ये देखो भाई, आज हम बनाएंगे पास्ता। द नेम ऑफ द प्लेट इज अमत्रिचाना। यू नीड पास्ता, इटालियन पास्ता, गार्लिक, ऑनियंस, सॉस एंड पोर्क मीट। देयर यू हैव परचेज एनीथिंग, बिकॉज दिस इज ए सुपर मार्केट। यस, वेरी चीप। वेरी चीप। वेरी चीप सुपर मार्केट, वेरी नाइस। ये आप देख रहे हैं ना सामने, यहाँ पे एक मशीन लगी हुई है, आप प्लास्टिक का या फिर केन वगैरह होती है ना, जैसे कोका कोला की, इसमें डाल लो आपको ना पैसे मिल जाते हैं भाई। मशीन में क्या बोलते हैं भाई इसको, प्लास्टिक की बोतल फेंको, इसमें शीशे की बोतल फेंको तो आपको पैसे वापस मिलते हैं। हाँ, कचरा डालोगे ना तो कचरे के भी पैसे मिलते हैं भाई यहाँ पे। अभी हमने लिया पास्ता, सॉस, गार्लिक एंड पंचेता। हेलो फ्रेंड्स, हम सामान लेके आए हैं हमारे लंच का, इसमें पास्ता है, मीट है और सॉस है और एक फ्रेश ब्रेड भी लेके आए हैं। पूरा हमारे लगे 70 ग्राउंड तुम लगा लो, 10 यूरो बनते हैं, 10 यूरो के बनते हैं। तो हम चार बंदे रोटी खाएंगे, हम लंच करेंगे इसके साथ। तो इसी से आप हिसाब लगा लो, इतना महंगा है नहीं भाई, महंगा नहीं है, ठीक है, नॉर्मल है, नॉर्मल यूरोप कंट्री इतना महंगा नहीं दो दिन हो गए ना, दो छोरियां पटा लिया मैं, एक स्पेनिश एक फ्रेंच।
ये हमारा हॉस्टल है भाई, और अब हम जा रहे हैं किचन में क्योंकि सोनी भाई और लग रहे हैं खाना खाना बना बैठे। ये लॉन्ड्री है भाई, यहाँ पे देखो कितनी बड़ी बड़ी वॉशिंग मशीन रखी हुई है, तो आप कपड़े वगैरह भी यहाँ पे धो सकते हैं, ये बिल्कुल फ्री होता है भाई। और अभी हम चलते हैं किचन में, किचन में जाके हम दिखाते हैं आपको सोनी भाई और क्या कर रहे हैं। देर रोहित भाई तैयार कर रहे हैं पास्ता, तो भाई पास्ता बन गया, सारे के सारे पास्ता खाने लग रहे हैं, तो पास्ता ठंडा होने लग रहा है, पास्ता खा ले। और स्पेन के जो यहाँ पे है ना, हमारे जो साथ वाला रूम है उसमें स्पेन के स्टूडेंट है। होला चाओ रोहित ने मैच लगा रखा भाई, रोहित और अमेरिका वाला है, एक साइड में यह स्पेन की छोरी है, एक ये स्पेन का लड़का है, ये जर्मनी में स्टूडेंट है। ये देखो मैच चल रहा है। तो भाई कस्पिनिया जाने से पहले रास्ते में एक ये कैनाल मिली है, और इसके चारों तरफ व्यू देखो भाई साहब कितना जबरदस्त व्यू है, ये देखो। तो भाई डेनमार्क में ना ज्यादातर अभी इलेक्ट्रिक गाड़ियां चल रही है, क्योंकि इसका एक रीजन ये भी है, यहाँ पे डीजल और पेट्रोल की गाड़ियों का टैक्स है ना बहुत ही ज्यादा है। ये आप मेरे पीछे देख रहे हो टेस्ला, ये देखो एक सामने खड़ी है टेस्ला, एक ये खड़ी, एक वोल्वो खड़ी है, टेस्ला खड़ी है, उसके बाद फिर टेस्ला खड़ी है। यहाँ पे भाई साहब बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियां, और वो देखो एनसी की इलेक्ट्रॉनिक गाड़ी खड़ी है, एक ये खड़ी है यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक, यहाँ पे सारी की सारी गाड़ियां इलेक्ट्रॉनिक है ज्यादातर। भाई जिसका डर था वो ही होया, बारिश फिर आ गया ना यार, हर घंटे में बारिश होती रहो है, बारिश ने परेशान कर दिए। तो भाई कस्तानिया पहुंच चुके हैं, अभी अंदर जाएंगे, मौका मिलेगा ना तो शूट जरूर करेंगे, क्योंकि वैसे अलाउड नहीं है यहाँ पे, बहुत ज्यादा रिस्की है यहाँ पे। ये एंटर है कस्तानिया का, बीट की खुशबू आ रही है, अभी देखते हैं कहाँ पे है, फोन बेचते हैं। ये देखो भाई यहाँ पे है ना ओम भी मंडा हुआ है, भाई आड़ चाल मेरी बाबा जी की बूटी। अभी हम यहाँ दुकान में गए थे, एक यहाँ पे छोटी सी स्टोर है, प्राइवेट स्टोर है, यहाँ पे गीत की खुशबू आई थी, मुझे मैंने समझी थी बंदर जाके क्या पूछा, क्या हमके पास नहीं है, आगे वाली जगह आगे वाली दुकान डरते हैं ये नए बंदे, नए बंदे को देख के। ये जो कस्तानिया पार्क के अंदर है ना, कम से कम भी 200 से 300 बंगे हैं जो वाले भांग वाले हैं, जो भांग बेच रहे हैं, और भाई साहब पूरा मेला सा लग रहा है, पूरा शांति प्रिय माहौल है, लड़ाई वाला कोई काम नहीं। लेकिन पता क्या चक्कर है, वहाँ पे थोड़ा सा भाई डर तो है, लेकिन वहाँ फोटोग्राफी अलाउड नहीं है, बिल्कुल भी फोन खोज लेते हैं एक मिनट में। यहाँ पे एक स्टोर था अंदर ही, तो मैंने इनसे बात करी, मैं वीडियो शूट कर सकता हूँ क्या। तो भाई हमने ना ये अब कस्तानिया पार्क आए थे, इसकी याद के लिए हमने ये एपीटीएम लिया है, ये देखो कस्तानिया। तो भाई अब हम गए थे कस्तानिया पार्क, और वहाँ पे देखा खुले आम है ना, वहाँ पे भांग बेच रहे थे, सुल्फा बेच रहे थे, तो पुलिस का भी है ना मान लो इन लोगों को कोई डर नहीं था, लेकिन वही लड़ाई दंगे वाला भी माहौल नहीं था, लोगों को अपने काम से काम रख रहे थे, लेकिन फोटोग्राफी अलाउड नहीं थी, वीडियो बनाना अलाउड नहीं था। तो भाई एक बात बता रोहित, वहाँ पे ऐसे खुले आम चल रहा, पुलिस कुछ नहीं करती भाई आगे? ना पुलिस यहाँ एंट्री भी नहीं होती। अच्छा, मतलब ये शहर में एक पीस दे दिया, छोटा सा पीस जमा जो मर्जी करो। अच्छा, अभी हम देखते हैं इसी स्ट्रीट में ड्रग्स बेच, कम से कम भी 200 आदमी होंगे। हाँ, वो ज्यादा बंदा था, खुले आम चल रहा है भाई, मेला सा लगा हुआ है। हाँ, छोटी छोटी दुकानें हैं, मार्केट अंदर इनकी मार्केट है, अंदर इनकी दुकानें हैं, टूरिस्ट बहुत आ रहे हैं, बच्चे ये मेरी फैमिली भी जा रही है अंदर, मतलब घूमने के लिए, ऐसी कोई डेंजर नहीं है, लोग देखने के लिए जा रहे हैं अंदर, ये नुकसान नहीं पहुंचाते लोगों को, लेकिन वीडियोग्राफी अलाउड नहीं है, बिल्कुल रात को नहीं जाना चाहिए, रात को हमको बताया कि रात को नहीं जाना चाहिए। तो भाई शाम के 3 बजने वाले हैं, और ठंड होगी बहुत, क्योंकि बारिश यहाँ पर होती रहो है, और तुरंत बाद है ना इतनी ठंडी हवा चला है, मुँह लाल बना दे जमा। एक बार 7-Eleven का स्टोर है यहाँ पे, वहाँ से कॉफी काफी ले आएंगे, उसके बाद फिर यहाँ पे देखेंगे और जो जगह है देखने की। और ये आ गया 7-Eleven स्टोर, यहाँ पे आप खाने पीने की चीजें ले सकते हो। चल तो कस्तानिया से आते टाइम हमें मिली है एक आर्ट गैलरी, और उसमें रखी हुई है जो मशीनें रखी हुई है, पुराने टाइम में कैसे पेपर छपता था, अखबार कैसे छपता था, तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा। और ये देखिए सामने आपको दिख रही है, पूरे के पूरे एक कारखाने की मशीनें रखी हुई है, पेपर कैसे बनता था, कैसे छपता, इसके ऊपर कैसे छपाई होती थी, ये सारी की सारी मशीनें इसके अंदर रखी हुई है भाई। और अभी ये बंद हो चुका है भाई, नहीं तो अंदर जाके भी आपको हम दिखा सकते थे। तो दोस्तों अब हम जा रहे हैं हमारे हॉस्टल की तरफ, और जाते वक्त ये देखो भाई शहर में ना पूरी चहल पहल रहती है, जब भी भाई ये था जो लोग वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब, और ये वीडियो आप देख रहे हो तो फेसबुक फॉलो करो।